रे ऐसे मत करे, पता चले बन जावे मोंजलिका को असली वाड़ो। कल का काम तमाम। भाई दिन में जो आए थे, दिन में इतना डर नहीं लग रहा था। हाँ भाई, बाबू वाले ने ज्यादा बचना चाहिए भाई, बाबू वाले ने पकड़ती है क्यों? वो क्या दूसरे के घर में झाँक ले तू, यहीं रहती है क्यों बाकी गर्लफ्रेंड? क्या कुछ ना कर दो सारा। यहीं रहती है क्या बाकी गर्लफ्रेंड? दो पैर खड़े हैं। आगा भाई स्वाद ना मिली मोंजलिका? मंजुले क्या नाम है भाई? भाई देखो मोंजलिका तो मिली ना, तो भाई छोरा अभी भी सिंगल रहेगा। पर गीली हो गया भाई सिंगल तो नहीं हूँ, सिंगल तो पहले से ही नहीं हूँ। तो यार दूसरी मोंजलिका मिल चुकी है मतलब? नहीं, दूसरी का एक ही बहुत है। एक मिली है। मतलब वो मोंजलिका ही है मोंजलिका थोड़ी है भाई। देख लो भाई, मोंजलिका ने कह दिया कि भाई वो मोंजलिका मोंजलिका नहीं है भाई, तो कहा है? गलत सुना है। तो नाम क्या है? ये समझ नहीं पा रही। नाम बताओ फिर। नाम नहीं बता सकते ना। ले भाई, तो हम तो मोंजलिका ही मानेंगे भाई। तो बिल्कुल भाई। वीडियो में नाम नहीं ले सकता मैं उसका। तो अब Sorry। मतलब भाई ये वो बंदे हैं, मतलब जिनको लड़की मिले हुए 2 दिन नहीं होते, हाँ, इनको प्यार पहले हो जाता है। प्यार पहले हो भाई जाए। प्यार 2 दिन का नहीं है, बहुत टाइम हो गया है। साल कितना टाइम हो गया? साल? एक साल। 1 साल का तो तू ओ खुद ना है। भाई साहब, साल पे 1 साल का तो तू खुद ना भाई। 2-3 महीना पहले तो अभी हुआ ये रो गया यार, सिट यार। छोड़ के चलेगी एक- 2-3 हाँ। महीना पहले तो एक साल ना। 2-3 महीने पहले एक भाई ऐसा तो हुआ ही। एक साल काटेगा गई है। सुन, एक साल वैसे भी पता है क्यों कह रहा है? क्योंकि अभी पिछले वही में तो हाँ। कहा है 2-3 महीने तो हुए पिछले साल निकले हुए, है ना? सही बात। ये भी तो कह रहा ना, क्योंकि बाबू तो अभी तो ब्रेकअप भाई हुआ। कुछ भी समझ। अरे मैं बताऊं ना, नहीं। नई बाबू को बताने वो के लिए बात कहानी नहीं। भी तो चाहिए। वो हाँ। बात नहीं है। बाबू के पीछे में 6 महीने से पड़ा था। कहाँ कहानी पड़ा? का 6 महीने से पागल था। मतलब 6 महीने बाद भाई उसने ये हाँ बंदा कर दिया। इतना हुआ है कि भाई जैसी मैसेज आएगा सब काम छोड़ के बाबा देखने लग जाएगा। मूवी देख रहा है, ले भाई दोबारा देख, ओ मैसेज आओ बाबू को। तो लड़कों लग जाएगा। लड़कों का प्यार ऐसा ही होता है। इन्हें अभी हुआ नहीं है तो ये समझ नहीं सकते। भाई समझ सकते भाई तुम हम सब। भी लड़के, हमने भी करी है, हमने भी बहुत जिंदगी जी ली। मैंने तो न जी, पर फिर भी मतलब फिर भाई हम तो सिंगल है, अखंड सिंगल है शुरू से ही। ये रॉबिन बताएगा अपना एक्सपीरियंस। तू तो कह रहा है कि तेरी पे गोलगप्पे डेट पे जाता है भाई ये रॉबिन तो भाई बंदा। गोलगप्पे की डेट पे पूछता है। रॉबिन ने तो भाई रॉबिन का मुकाबला कोई ना कर सकेगा। रॉबिन करे गोलगप्पे की डेट, पूछे डायरेक्ट गोलगप्पे खाने मेरे ख्याल आ चल, ना खाए तो भाई जा। ना खाए तो जा। क्या कॉफी काफी की डेट ना चाहिए तो भाई गोलगप्पे की। गोलगप्पे खाने मेरे ख्याल कंपटीशन करना पड़ेगा पूरा पूरा, तभी चलेगी। इस चीज के साथ कंपटीशन करेगा कौन? हाँ कैसे अब कैसे आवाज में तो बहुत बोल रहा क्या? तेरी पे नजर मारेंगे। मंजलिका को देखने आए थे। मोंजलिका मोंजलिका तो यार है ही मंजूर वैसे। का मंजूर तो मिली नहीं। आपको ये चीज बताकर बहुत दुख हुआ। चलो यार एक बार भाई साहब, वो ना रात में बस एक चीज तो ज्यादा डर लगे, वो है भाई पेड़ वेड़न की शेप सी देखूं ना मैं, जैसे ही मतलब अब मैं रात में जैसे कोई सी भी शेप देखूं तो मुझे कोई डरावनी शेप ही दिखाई देवे। ये देखिए वहाँ वाली पेड़ की ज्यादा लग रही है। वो जो पेड़ है मतलब वो कोई दानव दिखेगा, कुत्ता बना हुआ, कोई भेड़िया बना हुआ। नहीं, सबसे ज्यादा डर पता कौन सी पेड़ से लगे जिसपे पत्ता उत्ता न रहे ना, खाली झाड़ वाड़ सी और रहे, गामन में मतलब गामन पेड़ पे झाड़ू आ रहा भाई बंदा। या पता लगे ये झाड़ में जीवे। जैसे वो पेड़ है देखो। और जैसे ऐसे पेड़ और पे जैसे ज्यादा भाई तुमने देखा होगा कि जैसे उन्होंने ओखला के पेड़ रहे ना सफेद सफेद से, हाँ। भाई वो लंबे लंबे से जो पेड़ से रहे सफेद आगे, हाँ सफेद आगे, भाई रात में उन्होंने देख के तो मुझे ज्यादा डर लगे। और ऊपर से जो रात में वो आवाज अच्छी आती रहे ना हल्की हल्की ची ची करके हल्की हल्की सी, हाँ भाई वो तो फाड़ के रख दे। अरे मेरा अंधेरा गाँव में जाता हूँ ना जब डर लगे सब में ज्यादा, जब हम छोटे छोटे जुगनू की रहे शायद वो आवाज, जुगनू की आवाज रहे शायद। जब डर लगे हो तीतर ना मेरे सब जुगनू रहे। तो दोस्तों आप बताना वो तीतर होती है, जुगनू होता है, मतलब जो भी है। मुझे हाँ नीचे देखने में ज्यादा कमेंट डर करके लगा। बताना क्या है। नीचे देखने में ज्यादा डर लगा। तो देखी क्यों ना फिर, मतलब वो ये है जैसे देखना तो पड़ता है। सुन ले जो है ना खड़ा बाल जो होता है। ना वही बड़ी बात है। जैसे मैं अपने दोस्त से पूछी मैंने एक बार कि भाई तो इतना डर लगे है तो मूवी थे हॉरर मूवी थे तो भाई ऐसी डरावनी मूवी ने देखी क्यों? बोले भाई जब डर लगे जब फटे है ना, जो स्वाद आवे ना हमें वो वैसे ना आवे। मैं भाई वाह, मतलब फटने में भी स्वाद ले रहे। मतलब जब डर गए बिल्कुल ऐसे सी हो जा फट जा, वो उनमें स्वाद आवे नन्ने। ये तो है। चल तो भी देखने में पसंद है डरावनी मूवी? हाँ भाई ये देखा है और डर भी लगे मैं देखो वो यही मैं हर तरीके की देख रहा हूँ। फटे भी है फिर। लव स्टोरी टाइप भी देखता हूँ,
हॉरर भी देखता हूँ। निब्बा निब्बी की भाई, ये तो निब्बा निब्बी की ज्यादा देखा है, ऐसे भाई। बोल। खुद भी तो निब्बाई है, खुद भी तो निब्बाई है। हाँ। मैं तो उसी से सीखा हूँ भाई। क्या निब्बा निब्बी करना? ये हरकतें मतलब उन्हीं से सीखी तूने? निब्बा निब्बी नहीं, मतलब बात करना। पहले पता है मैं लड़कियों से बात नहीं कर पाता था ये छुट्टी आई लव यू बोला करो। ना, ऐसा तो हाँ, नहीं। भाई आप हाँ, लोगों को आप भाई। लोगों को मैं एक किस्सा बताता हूँ। मेरी एक फीमेल फ्रेंड थी भाई। एक बार क्या हुआ, मेरी उससे अच्छी खासी बात चल रही थी। अब हर ग्रुप में हर किसी लड़के की एक ना एक ऐसी दोस्त तो होती है ही, जिससे मतलब बहुत अच्छा बॉन्ड बन जाता है। मेरी उससे बात चल रही थी, कम से कम 5-6 महीने हो गए, बहुत अच्छा बॉन्ड बना पड़ा था। मैंने फोन रख दिया अपना चार्जिंग पे लगाने के लिए, नहाने के लिए चला गया मैं। बंदा भाई इतना अखंड सिंगल, सोच रहा अपना नंबर बन जाए या मेरा बन जाए, जो भी सोच रहा हो। इसने भाई इतना बुरा काम बिगाड़ा बंदे ने। फोन लिया मेरा, जाके लॉक खोला। लोगों भाई पासवर्ड वगैरह मैं पहले ऐसे रखता नहीं था, क्योंकि मेरी उस टाइम पे कोई जीएफ वगैरह थी नहीं। तो बंदे ने लॉक खोला, उस बंदी पे छूटते ही मैसेज कर दिया आई लव यू। मैं कुलदीप हूँ, आई लव यू, छूटते ही भाई बंदी ने मैं ब्लॉक कर दिया। मैंने ये सोचा था कि इसका काम बन जाएगा। अरे मामा काम तो ना तू। अब आप खुद सोचो, आईडी इसकी, फोन इसका, मैसेज इसके फोन से किया, तो किसका नंबर बना रहा हूँ मैं? नंबर बनाना भाई एक होता है तरीका बात करने का, ये छूटते आई लव यू कौन बोलता है? या को रहवे हो कि भाई छुट्टी अगर आई लव यू कह दी पटकी तो पटकी ना था ऐसे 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 भाई बंदे ने ब्लॉक मार दिया। मेरे कॉलेज में पढ़ी हुई छोरी, तो बाद में जाके मिली क्या, मैं सीधा बताऊं, इग्नोर मार रही। मुझे भी मेरे अंदर से बुरी लगी, मुझे पता नहीं थी पहले क्या बात होगी। बताई फिर तेने। हाँ, बंदी ने, मैं अपनी तरफ से गया उसके पास, बंदे ने मैसेज भी डिलीट कर दिया। लो इतना चंट। मैं गया अभी बंदी के पास, में क्या बात होगी भाई, कैसे नाराज सी पड़ रही है? क्या तू, तेरे से उम्मीद नहीं थी भाई ऐसे करेगा तू। क्या बात होगी भाई? मैंने मैसेज दिखाया, मैंने अपने फोन से दिखाया, मैंने मेरे में तो ऐसा कुछ ना कि भाई अब डिलीट कर देगा तो ऐसे थोड़ी देखेगा। बाद में भाई जब पूरी बात पता लगी, घर आया हूँ मैं, घर आके बताई मैंने राहुल कि भाई ऐसे ऐसे कह रही यार, क्या बात है? कि भाई एक चीज बताऊँ कि हाँ भाई, बंदा हंसने लग रहा हूँ, मैं छुआ रहा हूँ, बंदा होता है कि भाई मैंने आलू भी कह दी बातें कि भाई मतलब बड़ा नीच आदमी है भाई, कसम से। यू पहले ऐसी कराओ भाई, जिसपे देखो भाई बाबा मैसेज कर छूटते दिया आई लव यू। और अब देखो अपनी आईडी से नहीं करी मैंने ये हरकतें। ये किसी ने मेरे पे 76 लगवाया भाई। और यही बंदे आगे चल के सच्चा प्यार करते हैं फिर। हाँ, भाई आप लोगों का ऐसा भाई है ना, कमेंट में जरूर बताना भाई, ऐसा भाई ऊपर वाला किसी को ना दे। इतना भी बुरा नहीं हूँ। झंडे काट रहा राहुल। जरूर राहुल अब वाली भी ऐसी करिएगा डायरेक्ट आई लव यू बोल के। नहीं, 6 महीने पीछे पड़ा था उसके। 6 महीना पीछे कैसे पड़ा यार, मुंह बता सही। 6 महीने से मना रहा था उसे। मना रहा हो भाई, मना में तो तब है जब कोई रूट है। नहीं, वो बोल रही थी कि नहीं अभी मैं नहीं करती ऐसे कामों में, नहीं मतलब, तो मना भाई। कर रही थी। ऐसा हर लड़की कहती है मैं इन कामों में नहीं हूँ। भाई कौन सी लड़की कहेगी जैसा तू कहेगा कि भाई मैं छपरी हूँ? मतलब है ना तू वैसे, पर अगर तू ऐसे थोड़ी कहेगा कोई भी कि भाई मैं छपरी हूँ, मैं छिनट्टा हूँ। हाँ छिछोरा हूँ, ऐसे थोड़ी कहेगा कि मैं। तो शकल ते लगे है, पर है ना। हाँ भाई यू वैसा लगा ही है कि छोरा, मतलब लगा ही है ये शकल ते के भाई सीधा साधा सीधा साधा ना कि भाई शरीफ है ना, शरीफ उल्टा बोलते हो। हाँ मतलब लफंडर सा लगता है थोड़ा बहुत, पर है भाई बहुत सीधा। डायरेक्ट आई लव यू कहते भाई, कितना सीधा है। डायरेक्ट फीलिंग ना अंदर रहना देवे, जैसे आएंगी छोरी देखती जैसे फीलिंग हमें तुरंत निकाल देगा ना, बाहर पर निकलो चला जा ऐसा भाई। जैसे कोई छोरी अच्छी लगी भाई, हमें छोरी अच्छी लगे तो हम बोलने की हम तो रह ही ना तो पाए। देखो ये कुछ नहीं कह रहे, मैं अगर एक से एक बात कर रहा हूँ तो भाई मैं एक से ही करता हूँ। मेरा मतलब ये नहीं है कि एक से कर रहा हूँ टू टाइमिंग ना करे छोरा। तो टू वो वाला सीन नहीं है मेरा, एक है तो एक ही है, एक टाइम। ये बोलना भाई, एक भी वो बड़ी मुश्किल से मिला है भाई। मेहनत लगती है। मेहनत लगती है। ये अब ये चलो वो वाला बंदा तो ना तू एक टाइम पे 2-2 3-3 घंटे कर रहा है, नहीं, क्योंकि भाई ये बंदे जो रहे ना हमारे हाथ ना मार रहे। मैं अपना फोन चेक करा सकता हूँ, एक टाइम पे एक सी बात करूंगा मैं। हाँ, उन ऐसा बंदे नहीं पे है कि गुस्सा है किसी जो और 4 से सेटिंग में पटा के डोलते रहे, मैं कैमरामैन है ऐसे में, और फिर भी क्या मैं लॉयल है हम। कैमरामैन है ऐसे उनके में। दोस्त कर लो अच्छा या की बात कर रहा है कुलदीप की। भाई भाई मेरे ऊपर तो भाई ये झूठा इल्जाम लगा रहे हैं। लगता हूँ मैं शकल से ऐसा? आप बताइए, मैं लगता हूँ ऐसा? लगता है शकल से लगता है, देखो इसमें भी सही। आज तो अंकल और बना डोल रहा है। आज तो सही में अंकल से लग रहा है। अरे भाई ऐसा लग रहा है 3 छोइन के गेल अभी घूम के आया और वीडियो बना। छोरी ना ये तो 3-4 छोरी को हो बाबा हाँ, दाढ़ी कटवा के। मैं कह रहा हूँ दाढ़ी मत कटवा करो भाई। तू क्या मैं ना वो डायलॉग ना सुनो भाई, भाई लाइट वाला आ मैं जाइए। सोच रहा दाढ़ी था कैमरामैन को आगे भेज दें उसकी बात। के दाढ़ी कटवा के तो वो छिले हुआ आलू से लगे। सुनो ना तू हां भाई लाइट ऐसे लग रहा है। चलो भाई, चलो चलते हैं। चलो आराम से देख के कसम से आ जाओ। आ रहे हैं आराम से भाई। अभी मंजुली का पता चला गले मिल जावे राहुल के,
मुझे खींच लेगी। हाँ। डेंजर और लिख रहा है। मुझे लगा डेंजर उसी में लिखा है। डेंजर राहुल तेरे जैसा सिग्नल लिखा होगा ही ना। तो जैसे ऐसे मुझे- ऐसा नहीं लिखते, भाई वो मुझे- दिल बनाते हैं उसके बीच में उसका नाम लिखते हैं। अच्छा अच्छा मतलब अपनी हरकत बताई थी आज। हाँ मैंने यार कौन से भूत चढ़ गए। कैसे ड्रामे से कर रहा है। तो भाई हम आ गए, हमने देख मंजुले अंजुले का हमें तो कुछ ना मिला भाई, हमने तो पूरा हॉरर शो जितना भी है भाई देख लिया हमने। भैया क्या लग चल रहा है पहले इसके चलो मुझे लगा कि अंदर मौजूद का घुस गई थी क्या? मतलब मोला ये मुझे लगता है आत्मा घुस गई इसके साथ। चेक कर चप्पल सोंगा पहले आए चप्पल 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 सोंगा पहले आए पता चले तो मुझे भूत उतारने आते हैं भाई, भूत ये उतार रहा है हमारे खुद के, भाई ये तो मतलब भूत नहीं चढ़े इस पे। भूत को चाचा गुस्से दिखे हमें ये मैंने लिखा कि चाचा जी चाचा जी परेशान है ना जो भूत भगाने में लगे भाई के भाई। झाड़ू लगाने वाले, हाँ। जो झाड़ू लगा अलग रहे हैं। निरंजन। बोलो ऐसे बैठ जा। ठीक है टांग जल्दी बोलो, कर, बोलो, बोलो। दर्द करेगी जल्दी बोलिए। क्या बोले तो वीडियो भाई वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक लाइक करें, करें, कमेंट कमेंट करें करें और और चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करें।